एक्सक्यूज मी सर। सर हमने गरीबों के लिए ना एक संस्था स्टार्ट की है। हमारे यहाँ कुछ गरीब लोग हैं तो इनके लिए हम फंड इकट्ठा कर रहे हैं। सर आप कुछ हो सकता है आप करें? नहीं मैं थोड़ा बिजी हूँ सर actually। सर सर कुछ तो कर दीजिए। 10 रुपए 5 रुपए कर दीजिए सर। 5 रुपए? हाँ 5 रुपए कर सकते ठीक है लाई। रुको जरा, सबर करो। एक्सक्यूज मी सर। सर हमने एक संस्था चालू की है। हमारे यहाँ कुछ गरीब लोग हैं, इनके लिए हम फंड इकट्ठा कर रहे हैं। मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय